إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ بنی اسرائیل کی دو آیتیں میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں ان دو آیتوں کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ اے پیغمبر آپ نماز قائم کیجئے سورج کے ڈھلنے کے بعد سے رات کے اندھیرے تک اور فجر کے وقت کا قرآن پڑھنا بھی یقیناً فجر کے وقت کے قرآن پڑھنے میں فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے اور رات میں تہجد میں بھی قرآن پڑھا کریں جو کہ آپ کے لیے نفل ہے یقین ہے کہ آپ کا رب مقام محمود پہ آپ کو پہنچائے گا فائز کرے گا ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرائض اور نوافل دونوں کی پابندی کرنے کی تعلیم دی ہے اور تلقین کی ہے کہ فرض نمازوں کا بھی اہتمام کیجئے نوافل کا بھی اہتمام کیجئے مفسرین نے لکھا ہے کہ پہلی آیت نے اگر بغور دیکھا جائے تو پانچوں نمازوں کی طرف اشارہ ہے جب اللہ نے یہ کہا کہ لدلوک الشمس زوال آفتاب کے بعد نماز پڑھیے تو دلوک الشمس کی نماز میں ظہر آ گئی اور عصر آ گئی اور الی غسق اللیل جو کہا رات کے اندھیرے تک پڑھیے تو غسق اللیل رات کے اندھیرے میں مغرب اور عشاء آ گئی پھر کہا گیا وقرآن الفجر اور فجر کے وقت کا قرآن پڑھنا بھی اس میں نماز فجر آ گئی اسی لیے کہا ان قرآن الفجر کان مشہودا یقیناً فجر کے وقت کے قرآن پڑھنے میں ملائکہ اور فرشتوں کی حاضری ہوتی ہے اس لیے کہ جیسے احادیث میں بتایا گیا ملائکہ کی ایک جماعت فجر میں حاضری دیتی ہے جو عصر تک رہتی ہے اور عصر میں ایک جماعت حاضر ہوتی ہے جو فجر تک رہتی ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاتے ہیں تو اللہ ان سے پوچھتا ہے حالانکہ اللہ کو معلوم ہے کہ تم میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا ہے فرشتے کہتے ہیں جب ہم گئے تھے تو وہ نماز پڑھ رہے تھے اور جب ہم آئے تو وہ نماز پڑھ رہے تھے نماز کی حالت میں ہم تیرے بندوں کو چھوڑ آئے ہیں اس طرح پہلی آیت میں گویا پنج وقتہ نمازوں کا حکم پیارے نبی کو دیا گیا اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسری آیت میں تہجد کا حکم دیا گیا اور کہا گیا کہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ رات نماز تہجد میں بھی قرآن پڑھا کیجئے جو آپ کے لیے نفل ہے اور تہجد پڑھیں گے تو ہوگا کیا انعام کیا ملے گا عسى ان يبعثك ربك مقاما محمودا اللہ آپ کو کل روز قیامت مقام محمود پہ سرفراز کرے گا جو کہ مقام شفاعت ہے حضرات کتاب و سنت میں ہمیں جن عبادتوں کا حکم ہوا ہے
वो दो दर्जे की इबादतें हैं, और इन दो दर्जे के इन दोनों दर्जों की तरफ इशारा इन दो आयतों में मौजूद है। एक वो इबादतें जो फ़र्ज हैं कि जिसमें गफलत करना मूजिब गिरफ्त है, हम अल्लाह की पकड़ में आ सकते हैं, और बसा औकात फ़र्ज की गफलत मूजिब अजाब भी बन सकती है कि फ़र्ज में कोताही करने वाले को जहन्नम में जलना भी पड़ सकता है। और एक इबादत वो है जिसे नफिल कहा जाता है, जिसे दो हिस्सों में बांटा जाता है, नफिल को सुन्नत मुअक्कदा सुन्नत गैर मुअक्कदा, जिसका छोड़ने वाला मूजिब अजाब, जिसका छोड़ना मूजिब अजाब मूजिब गिरफ्त ना सही लेकिन मूजिब इताब तो हो सकता है, उसकी सरजनिश तो हो सकती है। आज मेरे खुतबे का मौजू यही है कि शरीयत ने फराइज की तालीम तो दी है, फराइज की अहमियत से हम वाकिफ हैं, सुनन नवाफिल को की भी शरीयत में बड़ी अहमियत है, बड़ा मकाम है, बड़ा दर्जा है, और जा बजा सुनन नवाफिल की बड़ी तलकीन किताबो सुन्नत में दी गई है। जितनी इबादतें देखिए, हर इबादत के साथ, हर इबादत में फ़र्ज के साथ नफिल को जोड़ा गया। नमाजें अगर कुछ फ़र्ज हैं तो कई नमाजें नफिल हैं, रोज़े अगर कुछ फ़र्ज हैं कई रोज़े नफिल हैं, ज़कात अगर फ़र्ज है फ़र्ज ज़कात के साथ नफिल सदक़ात की भी तालीम दी गई है, हज अगर फ़र्ज है फ़र्ज हज के बाद नफिल हज की भी तलकीन की गई है। शरीयत में हर इबादत में फ़राइज के साथ साथ अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनन व नवाफिल की भी तालीम दी है, और एक मोमिन की ज़िंदगी में और मोमिन के उखरवी अंजाम को बनाने में इन सुनन व नवाफिल का बड़ा किरदार है। सुन्नतों का अहतमाम, नवाफिल का अहतमाम, सुन्नतों की पाबंदी, नवाफिल की पाबंदी हमारे अजर व सवाब को बहुत बढ़ाती है, हमारे गुनाहों को मिटाती है, हमारे दराजात को बुलंद करती है, और ख़ास तौर पे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बंदे फराइज के साथ सुन्नतों के पाबंद होते हैं, नवाफिल के पाबंद होते हैं, उनके हक में बड़ी खुशखबरियाँ सुनाई हैं। सुनन नवाफिल की पाबंदी हमें अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत का हकदार बनाती है। नवाफिल का पाबंद बंदा, सुन्नतों का पाबंद बंदा अल्लाह तबारक व तआला का प्यारा बंदा होता है, अल्लाह के नज़दीक महबूब बंदा होता है, अल्लाह को अपने उन बंदों से बड़ा प्यार और बड़ी मोहब्बत होती है जो हर इबादत में फराइज के साथ साथ सुन्नतों का और नवाफिल का अहतमाम करते हों। हदीस कुदसी में अल्लाह ने फरमाया, मन आदाली वली فقد اذنته بالحرب, जो शख्स मेरे किसी वली मेरे किसी नेक बंदे को सताएगा मैं उससे ऐलान जंग करता हूं। अल्लाह फरमाता है, फिर कहा, ولا يزال عبدي وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه, फराइज की पाबंदी से बढ़कर किसी और जरिए से मेरे बंदे ने मेरा तकर्रुब हासिल नहीं किया, फराइज की पाबंदी मेरे बंदे को मुझसे बहुत करीब कर देती है। वला यज़ालु अब्दी यतकर्रबु इलैया बिन्नवाफिल हत्ता उहिब्बहु, जो बंदा फराइज की पाबंदी करके मेरे से करीब हो रहा है, अगर वो फराइज की पाबंदी के साथ साथ नवाफिल का भी पाबंद है, सुन्नतों का भी पाबंद है, वो मेरा प्यारा बंदा बन जाता है, वो मेरी मोहब्बत का हकदार बन जाता है, और जब वो मेरी मोहब्बत का हकदार बन जाता है तो फ़ैदा अहबबतुहु कुंतु समाअहु अल्लज़ी यस्मअु बिहि व बसरहु अल्लज़ी युबसिरु बिहि व यदहु अल्लज़ी यब्तिशु बिहा व रिज्लहु अल्लज़ी यमशी बिहा, बंदा जब नवाफिल पढ़ के सुनन का अहतमाम करके मेरा प्यारा हो जाता है तो मैं उससे मोहब्बत करने लगता हूँ, और जब मुझे उससे मोहब्बत हो जाता है मैं उस बंदे की हिफाजत करने लगता हूं, मैं उसका वो कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है, मैं उसकी वो आंख बन जाता हूं जिससे वो देखता है, मैं उसका वो हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है, मैं उसका वो पैर बन जाता हूं जिससे वो चलता है। मतलब ये है अल्लाह की जानिब से इस बंदे के आजा व जवारे की हिफाजत होने लगती है, वह अपने कान से कभी कोई गलत बात नहीं सुनेगा, वह
अपनी आंखों से कभी कोई गलत मंजर को नहीं देखेगा, वो अपने हाथों से कभी किसी गलत चीज को नहीं पकड़ेगा, नहीं छुएगा, वो अपने कदमों को किसी गलत मंजिल की तरफ नहीं बढ़ाएगा, इसलिए कि ये अल्लाह का प्यारा और महबूब बंदा है जो अल्लाह की मोहब्बत का हकदार बनकर अल्लाह के हिफ्ज़ो अमान में आ चुका है। हजरात, सुनन व नवाफिल की पाबंदी जहां हमें अल्लाह का महबूब बनाती है, वहीं सुनन व नवाफिल की पाबंदी पर एक और इनाम ये मिलता है। हर उम्मती को ये ख्वाहिश होती है, क्या मर्द क्या औरत क्या जवान क्या बूढ़ा, कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत मुझे मिल जाए, कल रोज़े क़ियामत प्यारे नबी की सोहबत मुझे मिल जाए, प्यारे नबी का तकर्रुब मुझे मिल जाए, प्यारे नबी के साथ जन्नत में रहना मुझे नसीब हो जाए। यह हर सच्चे उम्मती के दिल की अरमान हुआ करती है, और इस मंजिल तक प्यारे नबी की सोहबत की मंजिल, प्यारे नबी की माइयत की मंजिल, प्यारे नबी की कुर्बत की मंजिल, इस मंजिल तक पहुंचाने वाला अमल सुनन व नवाफिल की पाबंदी है। जो बंदे सुनन व नवाफिल के जितने पाबंद होते हैं, कल रोज़े क़ियामत जन्नतुल फिरदौस में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होंगे। सहाबी रसूल रबीआ बिन काब अल असनवी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैं अहले सुफ़ा में से थे, गरीब सहाबी थे और गरीबों को प्यारे नबी अपने दिल के करीब बहुत रखते थे। हजरत रबीआ बिन काब अल असनवी रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैं प्यारे नबी के साथ सोया करता था बसा औक़ात, आपकी रात की खिदमत के लिए रात के में आपके वजू का पानी, तहारत का पानी, आपके मिसवाक का नज़्म व नस और बंदोबस्त करने के लिए। कहते हैं कि एक रात प्यारे नबी मेरी खिदमत से खुश होकर, मेरे जज्बे खिदमत से मुतासिर होकर, प्यारे नबी ने एक रात मुझसे कहा, रबिया सल, रबिया जो मांगना है मांगो, जो मांगना है मांगो, मैं रब से सिफारिश करूंगा वो चीज़ तुम्हें मिल जाएगी, मांगो जो मांगना है। गोया उनकी खिदमत का सिला प्यारे नबी देना चाह रहे थे, कहा जो मांगना है मांगो। सहाबी दुनिया मांग सकते थे, सहाबी के आगे सारे ऑप्शन खुले थे, पर सहाबी ने क्या मांगा? गरीब सहाबी ने दुनिया नहीं मांगी, सहाबी ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, असअलुक मुराफकतक फिल जन्ना, मुझे जिस तरह दुनिया में आपका साथ नसीब है, आखिरत में भी आपका साथ चाहिए, बस आखिरत में भी मैं आपके साथ रहना चाहता हूं, आपसे दूर नहीं होना चाहता, आपसे जुदा नहीं होना चाहता। प्यारे नबी ने कहा, ठीक है, तुम्हारी ये मुराद मिल के रहेगी, लेकिन तुम भी जरा मेरी मदद करना, अल्लाह के पास मैं तुम्हें ये मुकाम दिला सकूं, तुम्हारी भी मदद की जरूरत है। और तुम कैसे मदद करोगे? इन्नी अला नफ्सिका बिकसरत सुजूद, इन्नी अला नफ्सिका बिकसरत सुजूद, रबिया जन्नत में मेरी माइयत, मेरी सोहबत, मेरा साथ चाहिए, मैं रब से मांग कर दिलाऊंगा, लेकिन तुम भी जरा मेरी मदद करो कसरत सुजूद के जरिए, ज्यादा से ज्यादा सजदे करके। क्या मतलब? ज्यादा सजदों से मुराद ज्यादा नवाफिल पढ़ के। मतलब ये हुआ कि जो बंदे, जो उम्मती ज्यादा से ज्यादा नवाफिल पढ़ते हैं, तो ये नफिल इबादतें जहां उसे अल्लाह की मोहब्बत का हकदार बनाती हैं, वहीं जन्नतुल फिरदौस में प्यारे नबी की सोहबत रिफाकत भी ऐसे बंदे को नसीब होती है। हजरात, सुनन व नवाफिल की अहमियत का एक अहम पहलू यह भी है, देखो हम सब बशर हैं, हम सब इंसान हैं, और अल्लाह उसके रसूल के जो अहकामात हैं उन पर जैसे अमल होना चाहिए, लाख कोशिश के बावजूद हमसे वो नहीं हो पाता। हमारी जो फ़र्ज इबादतें हैं, जो कि फ़र्ज हैं, वाजिब हैं, फ़राइज़ को जैसे पढ़ना चाहिए हम वैसे नहीं पढ़ते, हमारे फ़राइज़ में कोताही रह जाती है। हम जब नमाज पढ़ते हैं, नमाज का खुशू खुजू अधूरा रह जाता है, नमाज में पता नहीं फराइज की अदायगी करते हुए क्या क्या कोताहियां हम कर बैठते हैं। ये रब्बुल आलमीन का फजल है, उसका करम है कि बशर होने की हैसियत से, इंसान होने की हैसियत से, मुझसे और आपसे फराइज में जो कमी होती है, जो कोताही होती है, रब्बुल आलमीन उस कमी की का तदारुक सुनन व नवाफिल के जरिए से करता है। ये सुन्नतें हमारी, ये नफिल इबादतें हमारी,
ہماری ہمارے فرض میں ہونے والی کمی کو پورا کرتی ہیں. پیارے نبی نے فرمایا حدیث میں کہ کل روز قیامت سب سے پہلے نماز کا حساب و کتاب ہوگا, نماز کے سلسلے میں باس پرس ہوگی, فرائض کا فرائض کے سلسلے میں سوال جواب ہوں گے. اگر فرائض کے سلسلے میں کمیاں ہوں گی, کوتاہیاں ہوگی, اللہ ملائکہ اور فرشتوں سے کہے گا انظروا هل عبدی من تطوع, انظروا هل لعبدی من تطوع, اے میرے فرشتوں دیکھو میرے بندے کے نامہ اعمال میں سنتیں ہیں کیا, نفل عبادتیں ہیں کیا, اگر سنن و نوافل موجود ہوں گی فرائض میں جو کمی جو کوتاہی ہوگی فرائض کی اس کمی کو سنن و نوافل سے پورا کر دیا جائے گا. اس اعتبار سے دیکھیں میرے لیے آپ کے لیے سنتوں کا اہتمام کس قدر ضروری ہے, نوافل کا اہتمام کس قدر ضروری ہے, تاکہ شیطان کی دخل اندازیوں سے, شیطان کے وسوسوں سے مجھ سے اور آپ سے فرائض میں جو غفلت اور جو کوتاہی ہوتی ہے اس کی تلافی ہو سکے, اس کا تدارک ہو سکے. حضرات جیسا کہ ہم نے کہا کہ فرائض کے ساتھ سنن و نوافل کی تعلیم یہ ہر عبادت میں, سب سے پہلے نمازوں میں, سب سے پہلے نمازوں میں, نمازوں میں جو صبح سے شام تک کے جو اوقات ہیں, دن کی بات, نماز تہجد کو چھوڑیے, اس کی اپنی مستقل حیثیت, اس کی اپنی مستقل فضیلت, اس کا اپنا مستقل مقام اور مرتبہ. دن میں صبح سے شام تک کے جو اوقات ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز میں صبح سے شام تک کئی طرح کے سنن و نوافل ہمیں ملتے ہیں. سب سے پہلی نماز 12 رکعت سنت موکدہ, سب سے پہلی سنت جس کا اہتمام ہم سب کو نماز کے حوالے سے کرنا ہے فرائض کے ساتھ, 12 رکعت سنت موکدہ. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں نے پیارے نبی کو فرماتے ہوئے سنا جو شخص صبح سے شام تک 12 رکعت سنتوں کی پابندی کرے گا اللہ اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنائے گا, محل بنائے گا. سوچئے کہ اگر بندہ مومن روزینہ 12 رکعت سنتوں کی پابندی کرے جنت الفردوس میں اس کا روزینہ ایک ایک گھر بن رہا ہے, ایک ایک محل بن رہا ہے, کتنا بڑا اعزاز ہے. کون سی 12 رکعت؟ فجر سے پہلے کی 2 رکعت, ظہر سے پہلے کی 4 رکعت, ظہر بعد کی 2 رکعت, مغرب بعد کی 2 رکعت, عشاء بعد کی 2 رکعت, کل 12 رکعت ہوئیں. انہیں سنت موکدہ کہا جاتا ہے. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ ام المومنین فرماتی ہیں جس دن سے یہ حدیث میں نے پیارے نبی کی زبانی سنی زندگی میں کبھی ایک دن بھی یہ 12 رکعت مجھ سے چھوٹی نہیں, ایک دن بھی چھوٹی نہیں. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں تو سب سے پہلے سنتوں میں مقدم یہ 12 رکعت ہیں, اور پھر سنت وتر, وتر جو کہ سنت موکدہ ہے, جو دن کی رات کی آخری نماز ہے. پیارے نبی نے کہا کہ الوتر حق, وتر کی نماز حق ہے, اسے پڑھنا ضروری ہے. فمن لم یوتر فلیس منا, جو وتر نہ پڑھے وہ ہم میں سے نہیں ہے. دن کا اختتام, ہماری نمازوں کا اختتام وتر سے ہونا ہے. چاہے آپ 1 رکعت پڑھیے, چاہے آپ 3 رکعت پڑھیے, چاہے آپ 5 رکعت پڑھیے, وتر تو پڑھنا ہی ہے. اور وتر کی سی اہمیت کے پیش نظر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں, جبکہ اور سنتیں آپ نہیں پڑھتے تھے, فجر کی سنت اور وتر کو سفر میں بھی نہیں چھوڑا کرتے تھے آپ, وتر کی پابندی, فجر کی سنت کا اہتمام حالت سفر میں بھی ہوا کرتا تھا, جبکہ خود فرائض میں اللہ رب العالمین کی جانب سے ڈسکاؤنٹ مل جاتا ہے, 4 رکعت والی نماز 2 رکعت کر دی جاتی ہے, لیکن وتر کو پیارے نبی سفر میں بھی نہیں چھوڑا کرتے تھے. فرماتے تھے ان اللہ وتر ویحب الوتر, اللہ طاق ہے, اللہ ایک ہے اور وہ طاق عدد کو پسند کرتا ہے. ہماری نمازوں کا اختتام وتر سے ہونا چاہیے. اچھا, وتر کے علاوہ کچھ سنتیں ہیں, کچھ سنتیں جو سنن غیر موکدہ کہلاتی ہیں, غیر موکدہ سنتیں, اور یہ 3 نمازوں میں ہے, عصر سے پہلے, مغرب سے پہلے, عشاء سے پہلے. پیارے نبی نے فرمایا رحم اللہ امرا صلى قبل العصر 4, اس بندے پہ اللہ کی رحمت ہو جو عصر سے پہلے 4 رکعت نماز پڑھ لے. یہ سنت غیر موکدہ ہے,
जिसे आम जबान में नफिल कहा जाता है। तो प्यारे नबी कह रहे हैं कि अल्लाह की रहमत नाजिल होगी उस बंदे पर जो असर से पहले चार रकात सुन्नतों का एहतमाम करता है, मगरिब से पहले अजान और इकामत के दरमियान। आपने फरमाया एक हदीस में, सल्लु कब्ल अल मगरिब, सल्लु कब्ल अल मगरिब, सल्लु कब्ल अल मगरिब लिमन शा कराहियतन यत्तखिज़हा अन्नास सुन्ना। आपने कहा लोगों मगरिब से पहले भी नमाज पढ़ो, मगरिब से पहले भी नमाज पढ़ो, और तीसरी मरतबे आपने कहा कंपलसरी नहीं है, जो चाहे उसके लिए, कहीं लोग उसे सुन्नत मुअक्कदा की तरह मामूल ना बना ले। ये सुन्नत गैर मुअक्कदा है। इसी तरह इशा में भी पहले, फर्ज से पहले दो रकात कम से कम, ये सुनन गैर मुअक्कदा है, इनका एहतमाम भी होना चाहिए। इसी तरह से हज़रात प्यारे नबी के शब रोज में जो नमाजें थी सुनन और नवाफिल, सलातुल इशराक, सलातुल इशराक जिसे सलातुल ज़ुहा भी कहा जाता है, अहले इल्म के दरमियान ये इख्तिलाफी मसला है कि इशराक की नमाज, चाश्त की नमाज, ये एक ही नमाज के दो अलग अलग नाम हैं या फिर ये दो अलग अलग नमाजें हैं, एक इख्तिलाफी मसला है। ताहम ये बात तो तय है कि ये अक्सर अहले इल्म के पास ये एक ही नमाज है जिसके दो अलग नाम हैं। तुलुए आफ्ताब के फौरन बाद अगर आप पढ़ें तो इशराक की नमाज कहलाती है, सूरज चढ़ने के बाद, धूप निकलने के बाद अगर पढ़ें तो चाश्त की नमाज ये कहलाती है, और इसकी भी बड़ी फजीलत है। इशराक के सिलसिले में प्यारे नबी ने फरमाया, जो बंदा नमाज फजर में हाजिरी दे, फजर बाद सूरज निकलने तक जिक्र करते हुए, तिलावत करते हुए मस्जिद में बैठा रहे, और सूरज निकलने के बाद दो रकात सलातुल इशराक पढ़ के घर जाए, कहा ऐसे बंदे को अल्लाह के पास मुकम्मल हज या मुकम्मल उम्रे का अजर व सवाब मिलेगा। इमाम तिर्मिजी ने इसको रिवायत किया है। छोटे छोटे आमाल हैं, छोटी छोटी इबादतें हैं, अजर व सवाब कितना अजीम है। सलातुल इशराक हम पढ़कर हज और उम्रे का सवाब हमें मिला करता है। चाश्त की नमाज जिसे सलातुल अवाबीन कहा गया, आपने फरमाया सलातुल अवाबीन हीन तर्मिदुल फिसाल, अवाबीन की नमाज। अवाबीन किसे कहते हैं? अल्लाह की तरफ रुजू होने वाले बंदे, अल्लाह की तरफ हमेशा रुजू करने वाले बंदे, अवाबीन। कहा सलातुल अवाबीन हीन तर्मिदुल फिसाल, अवाबीन की नमाज उस वक्त है जब ऊंट के बच्चों के पैर जलने लग जाएं। क्या मतलब? सूरज चढ़ जाए, धूप निकल जाए और रेत गर्म हो जाए, और रेत गर्म होने की वजह से ऊंट का बच्चा जब कदम रखता है तो उसके पैर जलने लगते हैं। तो आपने फरमाया अवामीन की नमाज उस वक्त जब ऊंट के बच्चे के पैर जलने लग जाएं। और आपको मालूम है कि इस नमाज के सिलसिले में प्यारे नबी ने क्या फरमाया, हर सुबह जब हम बेदार होते हैं हमारे सर से पैर तक 360 जोड़ अल्लाह ने हमारे बदन में रखे हैं, 360 जोड़। उंगलियों में देखिए कितने जोड़ हैं, एक हाथ में कितने जोड़ हैं, और ये जोड़ अगर ना होते तो हमारा बदन पूरी तरह से एक लोहे की मानिंद सीधा खड़ा रह जाता था। ना हम बैठ सकते थे, ना उठ सकते थे, ना पलट सकते थे, ना कुछ उठा सकते थे, ना मेहनत कर सकते थे। रब्बुल इज्जत ने हमारे बदन में जो 360 जोड़ रखे हैं, ये उसका बहुत बड़ा इनाम है। प्यारे नबी कहते हैं हर सुबह जब हम जागते हैं, हर सुबह ये 360 जोड़ के बदले हम पे 360 सदके वाजिब होते हैं। अब कौन अदा करता ये सदके, कौन नहीं, ये अल्लाह ही जाने। हर सुबह जब हम जागते हैं 360 जोड़ के बदले 360 सदके वाजिब होते हैं, और अगर किसी एक अमल के जरिए आप ये 360 सदके अदा करना चाहते हैं किसी एक अमल के जरिए, आपने कहा सलातुस्सुहा की दो रकात नमाज, सलातुस्सुहा की दो रकात, चाश की दो रकात नमाज पढ़ लो, इन दो रकातों से ये 360 सदके पूरे के पूरे अदा हो जाएंगे। अमल कितना छोटा, और देखो रब्बुल आलमीन की नवाजिशें कितनी बड़ी हैं। इसी तरह से हजरात दिन और रात में जिन सुन्नतों की, नवाफिल की तालीम दी गई है उसमें से एक तहियतुल वजू भी है। जब भी हम वजू करें, जब भी वजू करें दो रकात नमाज पढ़ लेना चाहिए।
आप घर में वजू कर रहे हैं, दुकान में वजू कर रहे हैं, बाजार में वजू कर रहे हैं, कहीं वक्त निकाल के, जगह निकाल के दो रकात नमाज पढ़ ले। बिलाल हबशी रजी अल्लाह अन्हु से प्यारे नबी ने पूछा, बिलाल बताओ आखिर वह तुम्हारा कौन सा अमल है, वह तुम्हारी कौन सी नेकी है जिसने तुम्हें इस फजीलत का मुस्तहिक बनाया कि जब जन्नतुल फिरदौस में मैं दाखिल हुआ, अपने आगे तुम्हारे कदमों की चाप मैंने सुनी मेराज की रात। कौन सा अमल है? बिलाल हबशी रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी, शायद वो ये अमल हो, मैं जब भी वजू करता हूं वजू के फौरन बाद दो रकात नफिल पढ़ लेता हूं। प्यारे नबी ने तस्दीक की कि यही अमल है जिसने तुम्हें इस फजीलत का मुस्तहिक बनाया, तहियतुल वजू। इसी तरह से दिन और रात की नमाजों में तहियतुल मस्जिद, किसी भी मस्जिद में हम जाए, मस्जिद का हक है, मस्जिद की ताजीम का तकाजा है, मस्जिद के एहतराम का तकाजा है, हम किसी भी गरज से जाएं कि मस्जिद में बैठने से पहले दो रकात नमाज पढ़े, मस्जिद में बैठने से पहले। हत्ता के अहले इल्म में यहां तक का है, जो ममनू औकात हैं, फजर बाद सूरज निकलने तक कोई नमाज नहीं, असर बाद सूरज डूबने तक कोई नमाज नहीं, लेकिन तहियतुल मस्जिद की अहमियत के पेश नजर अक्सर अहले इल्म का मौकिफ यह है कि इन अवकात में भी तहियतुल मस्जिद पढ़ी जाएगी। अगर आप असर बाद किसी मस्जिद में दाखिल होते हैं, बैठने से पहले दो रकात पढ़ना चाहिए। फजर बाद किसी मस्जिद में दाखिल होते हैं, बैठने से पहले दो रकात नमाज पढ़ना चाहिए। मस्जिद शाइरुल्लाह में से आप जब तहियतुल मस्जिद पढ़ते हैं तो आप इस बात का अमली सबूत देते हैं अल्लाह ताला के शायर का अदब और एहतराम मेरे दिल में मौजूद है। अलबत्ता एक बात याद रखिए, अगर आपने मस्जिद में वजू किया, मस्जिद में वजू किया, आप पहले तहियतुल वजू पढ़े फिर तहियतुल मस्जिद पढ़े, नहीं, दोनों इबादतें यहां जमा हो जाएंगी। वजू आपने मस्जिद में किया है, अब आप जब दो रकात नमाज पढ़ेंगे यहां बैक वक्त तहियतुल वजू की भी नियत करेंगे, तहियतुल मस्जिद की भी नियत करेंगे। ये दो रकात आपकी, तहियतुल वजू भी तहियतुल मस्जिद भी। हां, घर में आपने वजू किया वहां तहियतुल वजू पढ़िए, आपने मार्केट में वजू किया वहां तहियतुल वजू पढ़िए। इसी तरह से एक मसला यह भी याद रखिए, तहियतुल मस्जिद यह किस वक्त पढ़ने की नमाज है? एक शख्स जोहर में आता है मस्जिद को, आगे पहले वो तहियतुल वजू पढ़ता है, तहियतुल मस्जिद पढ़ता है, फिर सुन्नत पढ़ता है, गलत है। जिस वक्त पहले से कोई सुन्नत मौजूद है आप डायरेक्ट वो सुन्नत पढ़ेंगे और तहियतुल मस्जिद खुद ब खुद उसमें शामिल हो जाएगी, वो सुन्नत भी है वो तहियतुल मस्जिद भी है। आप जोहर में आते हैं मस्जिद, जोहर में सुन्नत है, सीधे सुन्नत पढ़िए, वो सुन्नत भी है वो तहियतुल मस्जिद भी है। पहले सुन्नत पढ़ के तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़ना है। तहियतुल मस्जिद की नौकात के लिए सुबह 11 बजे आप मस्जिद में आए, कोई नमाज नहीं, तहियतुल मस्जिद पढ़िए। दोपहर 3 बजे आप मस्जिद आए, कोई नमाज नहीं होती इस वक्त, लिहाजा मस्जिद में बैठने से पहले नमाज पढ़िए। जिस वक्त पहले से कोई नमाज, नमाज का शरीयत में हुक्म है, वहां अलग से तहियतुल मस्जिद नहीं पढ़ी जाएगी। हजरात, सुनन व नवाफिल के हवाले से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तालीम यह भी है कि जिस तरह फर्ज अगर छूट जाती है तो उसकी कजा वाजिब है, सुन्नतें भी अगर छूट जाएं उसकी कजा कर लेना बेहतर है, वाजिब तो नहीं मगर बेहतर है। बेशुमार सबूत हैं। फजर बाद प्यारे नबी ने एक सहाबी को देखा, दो रकात नमाज पढ़ रहे हैं। आपने कहा कि क्या फजर दूसरी मर्तबा पढ़ रहे हो क्या? सहाबी ने कहा, नहीं अल्लाह के नबी, फजर से पहले की सुन्नतें नहीं पढ़ा था, वो अदा कर रहा हूं। खामोश रह गए प्यारे नबी। तो सहाबी ने फजर से पहले की छूटी हुई सुन्नत फजर बाद अदा की। एक मर्तबा खुद प्यारे नबी के साथ ऐसा हुआ, जहर बाद मेहमान आ गए, मेहमान नवाजी में मसरूफ रहे तो सुन्नत छूट गई आपकी, आपने उस सुन्नत की कजा उस दिन असर बाद की। आपको मालूम है सफर में जब एक मर्तबे प्यारे नबी सहाबा सबको आंख लग गई, सब सो गए थे, सूरज निकलने के बाद जागे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा अजान दी और सारे सहाबा ने सुन्नत पढ़ी, सुन्नत के बाद बाकायदा बाजमात आपने नमाज कायम की, पता चला सुन्नतों की भी कजा होनी चाहिए। एतिकाफ सुन्नत है, मुस्तहब है। एक रमजान में आपने अपने एतिकाफ कैंसिल कर दिया, जब उम्महातुल मोमिनीन के दरमियान मुनाफसत देखी आपने,
आपको अंदेशा हुआ, डर हुआ कि कहीं यहां कुछ बदनीयती ना आ जाए, आपने अपना डंड भी निकलवा दिया, उम्महातुल मोमिनीन के खीमे भी निकलवा दिए, और उस साल आपने उस एतिकाफ की कजा शव्वाल में की। पता चला कि सुनन और नवाफिल की कजा भी जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम में कर लेना चाहिए अगर वो छूट जाती हैं तो। इसी तरह से हजरत प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हुक्म ये भी है कि अफजल ये है, बेहतर ये है कि सुन्नतें जहाँ तक हो सके घरों में पढ़ी जाएं। आपने कहा अपने घरों को कब्रस्तान ना बनाओ और अपने घरों में भी कुरान पढ़ा करो, नमाज पढ़ा करो, सुनन और नवाफिल जहाँ तक हो सके घर में पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। उससे घर में खैर व बरकत होती है और घर में एक माहौल बनता है और बच्चों की तरबियती नुक्ते नज़र से इसका बच्चों पर गैर मामूली असर पड़ता है। ये तो नमाजों के हवाले से, सदक़ा व खैरात में देखिए जहाँ फ़र्ज ज़कात है वहीं नफली सदक़ात का हुक्म है। रोज़ों में देखिए जहाँ रमज़ान के फर्ज रोजों का हुक्म है वहीं पीर का रोजा, जुमेरात का रोजा, अय्यामे 20 के रोजे, मुख्तलिफ मुनासबतों में आशूरा का रोजा, अरफा का रोजा, शव्वाल के 6 रोजे, रोजों में कितनी नफिल इबादतों का हुक्म है। हज में भी तो शरीयत का हुक्म है कि जिंदगी में जिस तरह हम फराइज की पाबंदी करते हैं, सुनन और नवाफिल का एहतमाम भी हमारे अंदर होना चाहिए। और इबादतों का असर जिंदगी के दूसरे शोबों पर पड़ता है, तो वैसे ही इबादतों में जहाँ हम फराइज से आगे बढ़कर नफिल करते हैं, शरीयत कहती है अपने मामलात को भी ऐसे ही रखो। मैं कहीं काम करता हूं, आप कहीं काम करते हैं, हमारा फर्ज एक होता है कि इतना काम तो फर्ज है। मोमिन को चाहिए कि वो अपनी जिम्मेदारी फर्ज से आगे बढ़कर अदा करे। 5 बजे तक अगर हमारी जिम्मेदारी है, 5:30 तक मैं काम करूं, 5:15 तक मैं काम करूं। वला तंसवुल फजल बैनकुम, अल्लाह ने सूरह बकरा में फरमाया कि मामलात करते हुए तुम्हारे मामलात सिर्फ फर्ज और वाजिब के दायरे में ना हो, एक दूसरे पे एहसान करना ना भूलो, एक दूसरे पे एहसान करना ना भूलो। आपने किसी नौकर को रखा है काम करने के लिए, उसकी एक तनख्वाह मुकर्रर की है, नौकर को चाहिए जितना फर्ज है उससे ज्यादा कर दिखाए, और ओनर को चाहिए कि जो ज्यादा कर रहा है उसकी जो फर्ज और वाजिब तनख्वाह है उससे ज्यादा उसको कुछ दे दिया करे। इसलिए कि इबादतें ये पैगाम है सारी जिंदगी के लिए। अल्लाह ने इबादतों में फराइज के साथ जब नवाफिल का हमें पाबंद किया है, मामलात के लिए भी इससे हमें रोशनी लेनी चाहिए और सबक लेना चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को जिंदगी में फराइज के साथ साथ सुनन نوافل کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللهم آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم۔